हम क्या हाल चाल है? ठीक है, उम्मीद होंगे आप सब खैरियत से होंगे। तो व्लॉग शुरू करते हैं। तो ये दोस्त है, बेसिक नाम तो जेब, मतलब जहाँ जेब है जेब ही बुलाते हैं। तो ये इनका माशाल्लाह फॉर्म है। तो आज थोड़ा सा गर्मी नहीं थी, मौसम अच्छा था। तो ये आज अभी मुलाकात हुई है, ये ले आया यहाँ पे फॉर्म में। तो बेसिक अभी जो मेरे रूम वाले हैं ना, आसिफ भाई स्पेशल है, और मुदस्सिर, ठीक है, मुदस्सिर अराई है। तो मैं जो कहता था ना कि मुदस्सिर, तो मेरा एक दोस्त है अराई, उससे अचार लेके आऊँगा, वो ये खड़ा है, ठीक है। लेकिन अब अचार है कि यार नहीं है ये पता नहीं है, ठीक है। तो अचार चलो अभी ये मिला है, क्योंकि पहले तो बहुत गर्मी थी, तो मतलब मौका टाइम शैम नहीं मिला, इतना चांस नहीं मिला। लेकिन अब थोड़ा माहौल अच्छा है, तो टाइम भी अच्छा है, तो इसलिए यहाँ अभी आए हैं। तो ये फार्म चेक करते हैं कैसा है इसका। तो बाकी अचार का भी पता करेंगे, अचार देगा कि नहीं देगा, थोड़ा बहुत मिल जाएगा फिर ले जाएंगे। मुदस्सिर साहब क्या हाल है, ठीक ठाक हैं आप? यार ये आपके ना जो कास्ट रही है ना, ठीक है, ये जी उसका फार्म है, ठीक है। जिसका मैं रूम में मतलब जिक्र करता हूँ ना कि यार मेरा दोस्त है, ठीक है। तो ये मैं आपको चेक करवाता हूँ। ये सात सड़क है, मतलब ज़री इलाका है, और ये आपको दिखाता हूँ, ठीक है। यहाँ हम अभी अंदर इंटर हो रहे हैं। ये इसका भी एक अच्छा मतलब पोल्ट्री फार्म का एक अच्छा प्रोसेस है, ठीक है। ये देखिए, ये मतलब एक प्रोसेस है, ठीक है। इसको बराबर मतलब टेम्परेचर चाहिए होता है, ना कि ना ज़्यादा ना थोड़ा। तो इसलिए इसको बहुत ज़्यादा टेम्परेचर मतलब ना चाहिए ना थोड़ा चाहिए, नॉर्मल जितनी मतलब इसको गर्मी चाहिए या सर्दी चाहिए, वो वो पंखे लगे हुए हैं, ठीक है। ये इनको उतना ही देगी, ठीक है। मतलब ना ज़्यादा टेम्परेचर ना कम टेम्परेचर, नॉर्मल होता है, ठीक है। अभी इन्होंने आधा फ्लाक मतलब ये उठा लिया है, ठीक है, और ये आधा बाकी रहता है। तो इंशाल्लाह अभी रेट इनका काफ़ी अच्छा है, उम्मीद है कि इनको प्रॉफिटेबल होगा। तो सिस्टम चल रहा है, ठीक है। अभी जी ये एक मुर्गी चिकन काफ़ी जो है अदद, ये एक लेके जाएंगे चौक पे, ठीक है, वहाँ मतलब ज़िबा करेंगे, और ये कुछ अपने घर ले जाएगा, कुछ हमें देगा, ठीक है। तो यार कुछ क्या हो, अच्छा विक्ट्री, हाँ ठीक है, ठीक है। हाँ इसे मैंने मशवरा दिया, चले, इसे मैंने मशवरा दिया है कि यार तुम ना नौकरी वाले चक्कर मतलब छोड़ दो। हम नौकरी कर रहे हैं ना 25-30 में, तो फ़ायदा नहीं मिलता, पूरा महीना कमाओ और 25-30। मैंने इसे बोला है कि यार तुम अपने कारोबार को फोकस करो, इंशाल्लाह तुम, इलाका भी है, ठीक है। तो ये अभी जा रहे हैं हम चौक पे, ठीक है। तो इसके साथ साथ हमारा आज का व्लॉग ख़त्म हुआ। हमारे चैनल को सपोर्ट करें, ठीक है, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, लाइक प्लीज़ सपोर्ट करें, और मतलब सब्सक्राइब लाजमी होना चाहिए प्लीज़, रिक्वेस्ट है आपसे। इसके साथ साथ शुक्रिया, थैंक यू, अल्लाह हाफ़िज़।